हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं शालिनी और आप सभी का बहुत ही स्वागत है मेरे चैनल हेल्दी एंड ब्यूटी सॉल्यूशंस घर के नुस्खे में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे सर्दी खांसी के बारे में। दोस्तों, ठंड आ गई है और बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम रहती है सर्दी खांसी की। ठंड में हम कुछ भी थोड़ी भी बाहर निकल जाते हैं, हमें सर्दी खांसी की प्रॉब्लम हो जाती है। और दोस्तों, सिर्फ ठंड की ही बात नहीं है, बहुत लोगों को डस्ट एलर्जी होती है, धूल वगैरह से भी सर्दी खांसी की दिक्कतें होती हैं। और कभी कभी तो गर्मी में भी हमें सर्दी खांसी की प्रॉब्लम्स को झेलना पड़ता है। तो दोस्तों, आइए मैं स्टार्ट करती हूँ। मैं आपको नुस्खे बताती हूँ कि किस तरीके से आप अपनी सर्दी खांसी को फट से हटा सकते हैं। दोस्तों, आपको क्या करना है, इसके लिए आपको चाहिए पानी, शहद, हल्दी, जीरा, अदरक और तुलसी पत्ता यानी कि बेसिल लीव्स। दोस्तों, इसमें सबसे ज़्यादा जो महत्वपूर्ण भूमिका है वो है जीरे की। जीरा जो है बहुत ही ज़्यादा इसमें इम्पॉर्टेंट है। जीरे की वजह से ही सर्दी खांसी में बहुत ज़्यादा हमें इफेक्ट दिखेगा। दोस्तों, आपको करना क्या है, आपको 2 कप पानी उबालने के लिए चढ़ा देना है। दोस्तों, जब तक हमारा पानी गर्म हो रहा है, हमें उसमें 2 कप पानी मैंने लिया है दोस्तों, और इसमें मैं 1 चम्मच जीरा डाल रही हूँ। 1 चम्मच या फिर 1 चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा आप डाल सकते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा। दोस्तों, मैंने इस पानी में जीरा डाला है और आपको इस पानी को तब तक गर्म करना है जब तक आपका 2 कप पानी जो है वो 1.5 कप पानी में ना बदल जाए। मतलब जीरे की पूरी गुण उस पानी में आ जानी चाहिए। जीरा जो है दोस्तों, वो सर्दी खांसी में बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है। जीरे की वजह से सर्दी में भी और खांसी में भी, कफ में भी बहुत ज़्यादा राहत मिलती है। ये उबलकर पानी जो है, आप धीरे धीरे देख रहे होंगे, इस पानी का रंग जो है वो पूरी तरीके से बदल रहा है। जो पानी हमारा पूरा वाइट था वो धीरे धीरे पीला हो रहा है। जीरे के सारे गुण उस पानी में आ रहे हैं। तो दोस्तों, जितनी देर में हमारे जीरे का पानी उबल रहा था, उतनी देर में हमें एक अदरक लेना है और उसे अच्छे से कद्दूकस कर लेना है। अदरक को हमें इस हिसाब से घस लेना है, जो मैंने पहले से ही करके रखा है। ये देखिए दोस्तों, आपको ये अदरक लेना है और इस अदरक को इस पानी में मिक्स कर देना है। अदरक भी सर्दी खांसी में बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है। अदरक हम कच्चे भी खा सकते हैं सर्दी खांसी के समय, और हमें इसका जो इफ़ेक्ट है वो देखने को मिलता है। और हम इसे पानी में डाल देते हैं गर्म होने के लिए। दोस्तों, जितनी देर में हमारे जीरे का पानी और उसमें जो मैंने अदरक डाला है वो गर्म हो रही है, अब हम क्या करेंगे, जो तुलसी के पत्ते हमने लिए हैं वो हम कम से कम 3 से 4 तुलसी के पत्ते या फिर 6 से 7 भी हम डाल सकते हैं। मैंने इसमें तुलसी के पत्ते डाल दिए हैं। तुलसी के पत्ते जो हैं वो सबसे बड़ी रामबाण औषधि जो है वो सर्दी खांसी के लिए मानी जाती है। ये देखिए दोस्तों, हमने इस पानी में जो डाला है वो अच्छे तरीके से उबल रही हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने इसे अच्छे से उबाल लिया है। हमारा जो 2 कप पानी था वो बिल्कुल 1 कप पानी अब हो चुका है। अब हम इसमें थोड़ी सी हल्दी डालेंगे। हल्दी जो है वो सर्दी जुकाम में बहुत ही ज़्यादा राहत देती है। जैसा कि हम जानते हैं, हम इसे बहुत बार दूध में भी मिलाकर पीते हैं। ये जो हमारा पानी बना है, ये हमें बहुत ही ज़्यादा कड़वा लगेगा पीने में, क्योंकि इसमें हमने बहुत सारी औषधियाँ ऐसी डाली हैं। तो इसके लिए जब ये पानी ठंडा हो जाए, ठंडा मतलब बहुत ही ज़्यादा ठंडा भी ना और बहुत ज़्यादा गर्म भी ना, तब हम इसमें शहद मिलाएंगे। शहद कभी भी गर्म, जब भी वो गैस स्टोव में चढ़ी हुई है, हम उस पानी में हनी नहीं मिलाते हैं। शहद जो है वो हमेशा पानी को स्टोव से उतारने के बाद ही मिलाई जाती है। तो दोस्तों, आप देख पा रहे हैं, ये हमारा मिक्सचर बनके रेडी है। हमारा जो सिरप है वो बनकर तैयार हो गया है और इसमें मैंने कोई भी केमिकल्स ऐड नहीं किए हैं। ये सारे हमारे घर के नुस्खों से ही बने हैं और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है आपके सर्दी खांसी में। आप एक बार लेंगे तो ही आपको फ़र्क
पता चलेगी। अब दोस्तों आपको करना क्या है, आपको इसे ठंडा होने देना है, लेकिन बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं, मतलब बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं रहनी चाहिए और बहुत ज़्यादा ठंडी भी नहीं, गुनगुने जिसे हम कहते हैं, आपको वैसा लेना है। आपको इसे छान लेना है। ये देखिए दोस्तों, जो हमारी 2 कप हमने पानी डाला था वो अब 1 कप बन चुका है। तो आपको दोस्तों क्या करना है, इस 1 कप पानी में जैसे ही ये थोड़ी सी ठंडी हो, ना ज़्यादा गर्म हो, तब आप इसमें थोड़ी सी शहद मिला दीजिए अपने स्वाद के अनुसार। शहद मिलाने से क्या होगा दोस्तों, आपको शहद के फायदे भी मिलेंगे और इसका टेस्ट भी आपको अच्छा लगेगा। तो दोस्तों ये आपका सिरप बनकर तैयार हो गया है। इसमें किसी भी तरीके की कोई भी केमिकल्स नहीं है और आपको इसे रोज़ सुबह या फिर रात को सोते वक्त लेनी है। और याद रखिएगा, इसके 1 घंटा पहले या 1 घंटा बाद कुछ नहीं खाना है, मतलब इसके 1 घंटा पहले भी कुछ नहीं खाना है और इसके 1 घंटा बाद भी कुछ नहीं खाना है, और आपको पानी भी नहीं पीना है। और ये लेकर आप रेस्ट भी ले सकते हैं, इसलिए आप रात को इसे ले सकते हैं या फिर दिन में भी ले सकते हैं। 2-3 बार लेने से ही आपके सर्दी खांसी में बहुत ज़्यादा आपको फ़र्क दिखेगी। तो दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो, ये नुस्खा कैसे लगा, प्लीज़ मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए। मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए ये नुस्खा अपने रिश्तेदारों के संग, अपने फैमिलीज़ के संग, अपने फ्रेंड्स के संग। और दोस्तों अगर आपको इसी तरीके के नुस्खे हमेशा चाहिए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल्स भी प्रेस कर दीजिए। थैंक यू, स्टे हेल्दी, नमस्कार।